describes in this poem. A thing of beauty. About the poet, John Keats. He was born in 1795 and died in 1821. Was a British romantic poet. Romantic poet means he used to write the poetry based on romanticism. Although trained to be a surgeon, he was also trained to be a surgeon, a doctor. Keats decided to devote himself wholly to poetry. Whether he was a surgeon, a doctor, however, he decided to dedicate himself wholly, completely, thoroughly to poetry. Keats' secret, his power to sway and delight the readers. I mean, he wants to sway, he wants to give delight, pleasure of romanticism as well as natural beauty, lies primarily in his gift for pursuing the world and living his moods and aspirations in terms of language. He is an, you know, aspirant of language, okay? Means whenever he writes, he composes a poetry, he gives the importance to the term of language. And the following is an excerpt from his poem, Endymion, A Poetic Romance. A Poetic Romance. I mean to say that this poem is based on romanticism, and he describes about romance, poetic romance. How the poem is based on a Greek legend in which Endymion. Hello? Kiska? The poetic romance ka matlab, we create romanticism through the poetry. Gaane ke madhyam se, kavita ke madhyam se, hum romance describe karein. For example, romance hota kya hai? What is the romance? Romance means to be connected lovingly with anything else, something else. For example, if we love the nature, if we love the people, if we love an article, if we love anything else, that is known as romance. Okay, it may be the passion of romance. Romance is not only that which happens between people. Okay, romance is that which happens lovingly with anything else. So he describes romance through his poem, and this poem is based on a Greek legend, who he was, in which Endymion, a beautiful young shepherd, gadariya jisko bolte hain, and poet who lived on Mount Latmos, and had a vision of Cynthia, the moon goddess. The enchanted youth resolved to seek her out, and so wandered away through the forest and down under the sea. Somewhere he describes about the love context between two people. Okay? What happened and how does this, you know, beautiful thing give us pleasure and attract us to restore our energies, our mind, and exhausted energy. Har insaan kahin na kahin is duniya mein tarah tarah ki kathinaiyon aur pareshaniyon se ghira pada hai, but it doesn't mean he is frustrated and he commits suicide, he gives up. Aisa nahi hai. There are so many things, just like thing of beauty in this nature, in this world, which restores, which energizes, which tries to, you know, give us enthusiasm and pleasure. Hum bahut dukhi hon, hum bahut hi peedit hon, lekin after some time, hum phir restore ho jate hain, khush ho jate hain. Kyon? Kyunki kuch karan hota hai. Maybe there would be something which gives us pleasure. कोई चीज होगी जिसकी वजह से हमें खुशी मिलेगी. आज हमें
कहीं से कष्ट है तो कल को कोई खुशी होगी, प्लेजर होगा. इट इट मे बी पॉसिबल, मे नॉट बी, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है. तो ये चीजें हैं जो हमको कभी कभी प्लेजर प्रोवाइड करती हैं, उन्हीं को हम थिंग ऑफ ब्यूटी कहते हैं. इट मे बी आवर पेरेंट, इट मे बी आवर वाइफ, इट मे बी वाइफ्स नॉट वाइफ, इट मे बी आवर सिस्टर ब्रदर, एनी थिंग, कोई भी हो सकता है, एनी बडी. तो कोई भी चीज़ जो हमें प्लेजर देती है, जो खुशी देती है, उसी को हम थिंग ऑफ ब्यूटी समझ सकते हैं. कहीं ना कहीं ये जो पोएम है, जो इसका कॉन्टेक्स्ट है, जो इसका रिफरेंस है, वो रोमांस पे ही बेस्ड है. लेट यू नो द एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस पोएम बिफोर यू रीड. व्हाट प्लेजर डज अ ब्यूटीफुल थिंग गिव अस, वो क्या खुशी है, क्या प्लेजर है दैट अ ब्यूटीफुल थिंग गिव अस, एक सुंदर चीज हमें देती है. फॉर एग्जाम्पल, एवरीबडी लाइक्स टू हैव ब्यूटीफुल थिंग्स, किसी को भी खराब चीज़ें पसंद नहीं होती हैं. ब्यूटीफुल थिंग्स, सुंदर चीज़ों के सभी लोग पुजारी हैं. एवरीबडी लाइक्स टू सी ब्यूटीफुल थिंग्स, एवरीबडी लाइक्स टू यू नो परचेज ब्यूटीफुल थिंग्स. फॉर एग्जाम्पल, ब्यूटीफुल डिजाइन, आई मीन ब्यूटीफुली डिजाइंड कार, ब्यूटीफुली स्टिच्ड ड्रेसेस, ब्यूटीफुली कंस्ट्रक्टेड होम, ब्यूटीफुली यू नो मेड शूज, गारमेंट्स, एनीथिंग एल्स एटसेट्रा. तो ये चीजें हमें किस तरह का प्लेजर देती हैं, ये क्वेश्चन है. आर ब्यूटीफुल थिंग्स वर्थ ट्रीजरिंग, क्या ये जो चीजें हैं ब्यूटीफुल, जो भी थिंग्स हैं, जो सुंदर चीजें हैं, क्या ये वर्थ ट्रीजरिंग है, क्या ये हमारे खजाने के जैसी हैं? नाउ अ थिंग ऑफ ब्यूटी इज अ जॉय फॉर एवर. ओके, एनीथिंग इन दिस वर्ल्ड दैट इज ब्यूटीफुल इज अ जॉय फॉर एवर. इट गिव्स अस प्लेजर फॉर एवर एंड इट्स लवलीनेस इंक्रीजिंग. वॉट provide a mental peace yeah anything that provide us a mental peace okay charms you can say pleasure it may be you know anything like car mobile food garments relationship father mother anything कुछ भी कह सकते हैं. अब फॉर एग्जाम्पल, नाउ वी गो थ्रू द नेक्स्ट लाइन. अ थिंग ऑफ ब्यूटी इज जॉय फॉर एवर, कोई भी चीज हो, एनीथिंग दैट इज ब्यूटीफुल गिव्स अस प्लेजर फॉर एवर, अ मेंटल पीस एंड चार्म्स, इट लवलीनेस, इसका जो लवलीनेस है वो हमेशा बढ़ता रहेगा. इट विल नेवर पास इंटू नथिंगनेस, ये कभी भी मीनिंगलेस नहीं हो सकता, ये कभी भी नथिंगनेस, आई मीन इट्स वैल्यू विल बी फॉरएवर, इट्स वैल्यू विल नेवर पास इनटू नथिंगनेस, मीनिंगलेस, कभी भी ये जीरो में तो चेंज ही नहीं होगा. इट्स लवलीनेस इंक्रीजेस ग्रेजुअली मोमेंट आफ्टर मोमेंट. नाउ बट विल कीप अवर क्वाइट फॉर अस, लेकिन विल कीप विल प्रोवाइड अस अवर, अवर मीन्स shedding place. For example, when we wander on the road in sunshine, it's too hot, we hardly move. But when we get shedding place, like when we stay under a tree, we get pleasure. We feel normal and better. It is just like that. A beautiful thing provide us shade and a sleep full of sweet dreams and asleep. It is just like asleep, ek sone ke saman, which is full of sweet dreams, in which we see, you know, sweet dreams, jisme hum bahut acche acche sapne dekhte ho. To kahin na kahin ye sapne pure to sapne mein hi hote hain, lekin unko vastav mein mehsoos karne ke liye, pura karne ke liye hame mehnat karna hoga. And health, aur swasthya. When we are mentally happy and, you know, honest with our desired achievements, जब भी हमें हमारा desired achievements मिलता है तो कहीं ना कहीं हम मानसिक रूप से भी स्वस्थ होते हैं, और जब हम मानसिक रूप से स्वस्थ होते हैं तो हम physical या शारीरिक रूप से भी स्वस्थ
होते हैं। तो कहीं ना कहीं ब्यूटीफुल थिंग्स जो हैं, इट गिव्स अस मेंटल हैप्पीनेस एज वेल एज फिजिकल हैप्पीनेस एंड क्वाइट ब्रीदिंग एंड वी ब्रीथ स्मूथली, वी डू नॉट गैस्प फॉर ब्रीदिंग। मीन्स व्हेन वी बिकम अनहेल्दी वी मे बी फीलिंग सफोकेशन, गैस्पिंग फॉर ब्रीदिंग। तो ये चीज़ें, ये सारी चीज़ों को रिलेट करता है हमारे मानसिक अचीवमेंट को, शारीरिक अचीवमेंट को, हर तरह से, चाहे वो हेल्थ की बात करता हो, चाहे धन की बात करता हो, चाहे किसी भी तरह के अचीवमेंट की बात करता हो, ये सारा कुछ अप्लीकेबल है। नाउ देयरफॉर, इसलिए एवरी मारो, मारो मीन्स मॉर्निंग, आर वी रीडिंग, रीड मीन्स वीव, बुनना, अ फ्लावरी बैंड टू बाइंड अस टू द अर्थ। अ फ्लावरी बैंड मीन्स अ काइंड ऑफ बैंड, गार्लैंड दैट इज यूजफुल टू बाइंड अस एंड यू नो कीप अस इन द टच, इन द कॉन्टैक्ट, इन द कनेक्शन ऑफ द अर्थ। पृथ्वी से जुड़े रहने के लिए हम प्रतिदिन एक फ्लावरी बैंड का निर्माण करते हैं, एक बंधन का निर्माण करते हैं। दिस मे बी द बैंड्स ऑफ रिलेशनशिप, दिस मे बी द कनेक्टिविटी ऑफ आवर डिजायर्ड अचीवमेंट्स, इट मे बी द कनेक्टिविटी आर टच ऑफ आवर डिजायर्ड यू नो पार्टिकल्स इन आवर लाइफ। कोई भी चीज़ हो सकती है, चाहे वो हमारे माँ बाप हों, उनसे बंधे हुए हैं, कोई रिलेशनशिप हो उससे बंधे हुए हैं, कुछ अचीवमेंट हो हमारा, जैसे हमारी बहुत बड़ी संस्था हो उसके लिए हमें जीना है, हमारा अचीवमेंट या हमारा रिलेशनशिप समाज से है तो हमें समाज के लिए जीना है। दूसरी चीज, नेक्स्ट, स्पाइट ऑफ डिस्पोंडेंस। डिस्पोंडेंस मीन्स यू नो सॉरोज, सैडनेस, आइसोलेशन, डिजेक्शन एज वेल एज frustration, disappointment, lamentable moment in our life, इन सभी चीजों के बावजूद of the inhuman dearth, inhuman cruelty, dearth, कमी of noble nature, dearth of noble nature, dearth का मतलब insufficiency, lack of noble nature means humanity, अच्छे स्वभाव की कमी, क्रुएलिटी, और इन सभी प्रकार के दुखों के बावजूद भी ऑफ द ग्लूमी डेज, इस अंधकार पूर्ण दिनों में, ऑफ ऑल द अनहेल्दी अस्वस्थ एंड ओवर डार्केंड वेज, और इस अंधकार पूर्ण जीवन और रास्तों में, मेड फॉर अवर सर्चिंग वी सर्च टू मेक वेज एंड अचीव you know aspirations and targets, aims in our life in this world. I mean to say that in spite of all these struggles and obstacles in our life, we try to make our ways, to make our livelihood possible in this world, on this earth. Is duniya mein, is prithvi par, fir bhi hum jeena chahte hain. Everybody knows that there are lots of obstacles and sadness, you know, frustrations, disappointments in this world. इस दुनिया में बहुत तरह के कष्ट हैं, बहुत तरह के दुख हैं। किसी का भाई मर गया, किसी की माँ मर गई, कोई फेलर हो गया, किसी का एक्सीडेंट हो गया, किसी का कुछ खो गया, किसी के साथ कुछ भी हो गया। तो इन सभी दुखों के भी बावजूद हम इस दुनिया में रहना चाहते हैं। Nobody wants to die. कोई भी मरना नहीं चाहता है। क्यों? क्योंकि there are some beautiful things which attract us, which binds us to life, जीने के लिए मजबूर करती हैं। अब कौन बोल रहा है? Do not speak even a single word when I am in the fluent way, please. Now in spite of all, अब तक आपने क्या पढ़ा? ब्यूटीफुल थिंग क्या है, ठीक है, इसका जो मतलब है वो हमेशा मीनिंगफुल होता है, मीनिंगलेस नहीं होता, इसका वैल्यू कभी जीरो नहीं होगा, ठीक है। इसलिए ये हमें एक शेडिंग प्लेस प्रोवाइड करता है, बिल्कुल जैसे हम पेड़ के नीचे छाया में जाते हैं तो हमें अच्छा लगता है, वैसे ही जो ब्यूटीफुल थिंग्स होती हैं उनकी वजह से हमें इस जीवन में, इस दुनिया में खुशी मिलती है।
ठीक है, कहीं ना कहीं वो शेड भी एक ब्यूटीफुल थिंग है दैट मेक अस कंफर्टेबल, जो हमें आराम देता है. कहीं ना कहीं वो लॉलीपॉप भी ब्यूटीफुल थिंग है दैट गिव्स अस प्लेजर बिकॉज वी वॉन्ट टू हैव इट. कहीं ना कहीं वो गोलगप्पा भी एक थिंग ऑफ ब्यूटी है दैट गिव्स अस प्लेजर एंड वी वॉन्ट टू हैव इट. कहीं ना कहीं वो कपड़ा भी अ थिंग ऑफ ब्यूटी है दैट गिव्स अस प्लेजर वी वॉन्ट टू हैव इट. कहीं ना कहीं वो गाड़ी भी एक थिंग ऑफ ब्यूटी है दैट वी वॉन्ट टू राइड ऑन, जिस पर हम राइड करना चाहते हैं. कहीं ना कहीं वो माता पिता भी एक थिंग ऑफ ब्यूटी है दैट यू नो अलॉन्ग विद देम वी वॉन्ट टू स्टे, जिनके साथ हम रहना चाहते हैं. कहीं ना कहीं हर एक चीज थिंग ऑफ ब्यूटी है बिकॉज एवरी थिंग हैज अ वैल्यू. हर एक चीज का एक वैल्यू होता है ऑन इट्स ओन टाइम, उसके खुद के समय पर. आई थिंक इट वुड बी क्लियर टू एवरीवन. यस, इन स्पाइट ऑफ ऑल, इन चीजों के बावजूद जो अभी तक आपको बताया गया है, इन चीजों के बावजूद सम शेप ऑफ ब्यूटी, कुछ शेप हैं, कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं, जो आकार हैं, जो चीजें हैं, मूव्स अवे द पाल. पाल का मतलब होता है एलोइश, यू नो, फ्रस्ट्रेशन, बैड मोमेंट्स, ऑब्स्टेकल्स, दुख. ठीक है, जो भी हमारा निराशा है, जो भी हमें दुख है, इन चीजों को दूर करती हैं ये चीजें. क्या वो चीजें हैं? जो कि नेचुरल चीजें हैं. डार्क स्पिरिट, फ्रॉम आवर डार्क स्पिरिट, हमारे ऊपर से इन काले बादलों को दूर करती हैं. कैसे? सच द सन, सूर्य. ठीक है, सूर्य नहीं होता तो ये जो पूरा वर्ल्ड है ये बिल्कुल डार्कनेस में तब्दील हो जाता, पूरी तरह से अंधेरा ही अंधेरा होता. द मून, चंद्रमा, ट्रीज, ओल्ड एंड यंग, नए और पुराने पेड़ पौधे, स्प्राउटिंग अ शेडी बून, जो कि हमें स्प्राउट प्रदान करते हैं, शेडी बून, छाया, जो कि एक आशीर्वाद की तरह है. कहीं ना कहीं सम नेचुरल थिंग्स आर जस्ट लाइक बून फॉर अस, ओके, दैट हैज बीन गिफ्टेड बाय द नेचर, बाय दैट थर्ड पावर दैट इज नोन एज यूनिवर्सल एंड गॉड्स पावर, जिसको हम भगवान की शक्ति जानते हैं. तो ये प्राकृतिक चीजें हैं जो हमें ब्यूटी ऑफ थिंग की तौर पे समझ आती हैं. फॉर एग्जाम्पल, सॉरी, थिंग ऑफ ब्यूटी, जैसे कुछ लोगों को सूर्य की जो धूप होती है बड़ी पसंद होती है. ठंडी के समय, विंटर के टाइम में, हमें ठंडी में सूर्य की ही धूप बहुत अच्छी लगती है. रात में जब चांद दिखता है तो दैट इज ऑल्सो अ थिंग ऑफ ब्यूटी. देर आर सो मेनी पीपल हु सीट एट नाइट वॉचिंग द मून, थिंकिंग एंड गेटिंग द इमेजिनेशन हाइपोथेटिकली, एंड दे ट्राई टू मेमोराइज एंड रिमेंबर सम रिलेशनशिप जस्ट लाइक देयर बिलव्ड वंस. ओके, सो इट हैपेंस, यू कैन अंडरस्टैंड, बिकॉज यू ऑल आर you know, the student of 12th, आप समझ सकते हैं. Next thing, we go to the next page. Wait. For simple ship means every people, हर इंसान को ये बिल्कुल छाए की तरह, आशीर्वाद की तरह नेचर से हमें प्राप्त होती हैं और मिलती हैं. Natural things like oxygen, that is also a thing of beauty. Air, that is also a thing of beauty. जब बहुत कड़ाके की गर्मी हो रही हो, when it is unbearable, जिसको आप सह नहीं सकते, you know, tolerable ना हो, उस time, at that moment, you'd like to have air, blowing air, so that you'd be feeling better. And such are daffodils. Daffodils के जो फूल होते हैं, with green world, इस हरी भरी दुनिया में live in, रहते हैं, ये भी एक thing of beauty है. फूलों को भी देखकर खुशी होती है. बहुत सारे लोग हैं जो फूलों को देखकर काफी खुश होते हैं, उनकी स्मेल लेकर काफी खुश होते हैं. दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ ब्यूटी. नाउ एंड क्लियर रिल्स. क्लियर रिल्स का मतलब होता है स्मॉल स्ट्रीम्स, छोटी छोटी जो धाराएं होती हैं, जो नदियां होती हैं, जो नहरें होती हैं, वो दैट फॉर देमसेल्व्स, उन खुद के लिए अपने आप में वो एक कूलिंग कवर्ट है, मेक अगेंस्ट द हॉट सीजन, जो गर्म मौसम में अपने आप को कूल बनाए रखती हैं. एंड समवेयर व्हेन वी गो इन द टच ऑफ दीज स्मॉल स्ट्रीम्स, वी बिकम आल्सो कूल, हमको भी थोड़ी सी ठंडी और राहत की सांस मिलती है. द मिड फॉरेस्ट ब्रेक. मिड फॉरेस्ट ब्रेक का मतलब होता है अमिड द फॉरेस्ट, यू नो, यू विल सी सम सैपलिंग्स. This is a kind of buses, fawns. It is known as fawns. Fawns का मतलब एक पौधा होता है. It gives us reach with the sprinkling of fair musk rose blooms. ये बिल्कुल गुलाब की खुशबू प्रदान करता है. This is also a thing of beauty. यहाँ पे break
फॉरेस्ट ब्रेक का मतलब एक फर्न का पौधा होता है, उस फर्न के पौधे के बीच में जब आप जाएंगे, जब उस जंगल में जाएंगे, तो आपको बिल्कुल गुलाब की खुशबू महसूस होगी। एंड सच टू इज द ग्रैंडियर ऑफ द डूम्स, और वो भव्य, ट्रिमेंडस, वास्ट एंड यू नो एक्सट्रीमली एडमायरेबल एंड वेरी वास्ट, यू कैन से वो जो भव्य मौत होती है, जो डेथ होती है, दैट इज ऑल्सो अ थिंग ऑफ ब्यूटी। देर आर सो मेनी हीरोज हु सैक्रिफाइस्ड एंड लेड द स्टोन्स ऑफ सक्सेस फॉर अस, फॉर द अपकमिंग जनरेशन, दैट इज ऑल्सो अ थिंग ऑफ ब्यूटी। बिकॉज वेन वी रिमेंबर एंड मेमोराइज देयर सैक्रिफाइसेस, वी बिकम हैप्पी, वी बिकम यू नो प्राउडी, हमको अच्छा लगता है। तो वो जो मौत हुई, जिन बहादुरों ने अपने देश को बचाने के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर दी, वो भी एक थिंग ऑफ ब्यूटी है। वी हैव इमेजिन फॉर द माइटी डेड, उनके मौत के बारे में जब हम कल्पना करते हैं तो हमें कहीं ना कहीं अच्छा लगता है और बहादुरी का एहसास होता है, दैट दे वर सो ब्रेव, वो बहुत ही बहादुर हुआ करते थे। एंड लवली टेल्स, और वो प्यारी कथाएं, कहानियां, दैट वी हैव हर्ड आर रेड, जो हम पढ़े हैं और सुने हैं, दीज ऑल आर द थिंग ऑफ ब्यूटी एंड इंडलेस फाउंटेन ऑफ इमोर्टल ड्रिंक और इंडलेस फाउंटेन यू नो फॉलिंग फॉर एवर, यू कैन से लेक्स, झरने जो हमेशा हमेशा से गिरते हुए झरने हैं, इमोर्टल ड्रिंक जो शाश्वत, शाश्वत का मतलब इटर्नल, जो हमेशा इस दुनिया में रहने वाले हैं, पोरिंग इन टू अस, हम पर गिरा रहे हैं, हम पर बहा रहे हैं, क्या हेवेंस ब्रिंक, आशीर्वाद, या बह रहे हैं बिल्कुल स्वर्ग के किनारे या स्वर्ग के एस की तरह, उस पर से जो झरने गिर रहे हैं, ये भी एक थिंग ऑफ ब्यूटी है। कहीं ना कहीं इस पोयम में जो पोएट है उसने बहुत बड़ी बड़ी चीजों को लिखा है। ही हैज कंसिस्टेड सो मेनी वैल्यूएबल स्टेटमेंट्स दैट गिव्स अस प्लेजर एंड रियल मीनिंग ऑफ लाइवलीहुड, और जीवन की वास्तविक जो घटनाएं हैं, जो चीजें हैं, जो मतलब है, वो हमें समझाता है। ठीक है, That's it for the explanation. Next thing, just like, you know, poetic devices, rhyming scheme, and all the scheme of this poem could be discussed in the next video, because period is over. Wish you all the best, everyone.